का भी है 1000 डिस्काउंट। और SSD 6000 का 7000 तो यही हो गया। आपके हो गए 7850। 7800 बड़ा और डिस्काउंट। ये कहाँ है फ्रेम में? हाँ ये देखा गाइस, आपको ये भी चाहिए होगा इस लैपटॉप को। ये लैपटॉप कौन सा है? ये है Asus TUF 15। हम इसको आज खोल मतलब कि हम आज इसमें लगने वाली है SSD। हाँ, इसका रिव्यू करेंगे SSD का। तो ये है SSD XPG की गेमिंग 6000 की मिली है मुझे, क्यों पता नहीं कैसे। डेट बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं। मेरे पे दस्ताने भी नहीं है आज, आपको बताऊँ मैं दस्ताने पहनता हूँ ज़्यादातर, काला हूँ क्योंकि मैं, वैसे मैं काला बुरा नहीं करता, लेकिन मैं काला हूँ, मैं खुद के लिए करता हूँ, इतना भी काला नहीं हूँ मैं। ठीक है, तो ये है खोल के इसके दिखा बाकी दे चीज़ें। इसको। तो गाइस ये है वो SSD। देख लो मतलब यार क्या है, देखा सबसे बस को दिखाना, क्वालिटी देख लीजिए आप इसकी। जूम करता, जूम कर ले, बाकी कर लेंगे बाकी। देख सकते हैं ये, इसको कहीं हाथ से ना गिर जाए। ये Gen 4 SSD है 512 GB। Gen 4 SSD है, वैसे 1.2 mm लिखा है इसमें, लिखिए। अब इसको घुमा लेते हैं। फ्रेम में रख दो। सबसे पहले बैटरी अनप्लग करनी है। तो दोस्तों बैटरी अनप्लग करना बहुत जरूरी है। ओए अबे तू यार, ये रहा ना, मैं कर रहा हूँ, मैं कर लूँ। ये है ना। तो गाइस आप देख सकते हैं कि इसमें ज़्यादा स्लोट नहीं है स्टोरेज के लिए। ठीक है, एक ही SSD लगी है, बाकी उसमें एक ही SSD लगा सकते हो, और एक वो लगा सकते हो, क्या नाम है उसका, SATA वाली, चाहो तो। बाकी रैम्स 2 ही लग पाती हैं, इसमें 4 स्लॉट नहीं है रैम के लिए, आप देख सकते हैं 2 ही स्लॉट है रैम के लिए। ये रही। ये है SSD। हाँ ठीक है, हाँ भाई। सही है, बिल्कुल ऐसे ही सही सही लगा रहे हैं। ये वाला वो अरे तो गाइस आप ऐसी गलती मत करना इसकी तरह। ये बोलता दूसरे डब्बे में रख, लैपटॉप जितना ही फ्रेम है, आप याद रखना। जहाँ पे फंक्शन है उसमें वहाँ भी लगा ज़्यादा, यहाँ को कुछ है ज़्यादा। कवर हो गया। तो गाइस आज हम थर्मल पेस्ट नहीं लगाएंगे, बाकी इसमें 2 ही स्लॉट हैं आएंगे, ज़्यादा नहीं। ये लग चुका है। और लैपटॉप बहुत चल रहा, अच्छा भी आएगा यार बैंक का 3 मिनट बंद हो जाता है ये, सही लगा दो। तो गाइस आपको लाइव दिखाएंगे हम। कहाँ से देखते थे? ओहो ओहो, डिस्क 2 भी दिखा रहा है इसमें, NVMe की। गाइस लग चुकी है डिस्क, बस में कुछ है नहीं, 0 पे चल रही है। वो खोलना फाइल में।
उनको सब उल्टा दिख रहा होगा। लाइट बंद कर दी, लाइट बंद। गाइस कहाँ है?